दोस्तों बात करते हैं कोफरेस्ट पीडी ड्रॉप के बारे में। इस ड्रॉप का यूज छोटे बच्चों में लिया जाता है। इसके अंदर लियोसल्बुटामोल, एम्ब्रोक्सोल और गुआफेंसिन आता है। दोस्तों इस ड्रॉप का यूज 1 साल तक के बच्चों में खांसी होने पर, सर्दी जुकाम के लक्षण जैसे नाकों से पानी आना, बार बार छींके आना और मोस्टली खांसी में इस ड्रॉप का यूज किया जाता है। तो दोस्तों ऐसे दवाओं संबंधी छोटी और महत्वपूर्ण जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें।